गाड़ी के अंदर रफ आइडलिंग का कैसे पता चलेगा? गाड़ी के अंदर रफ आइडलिंग को चेक करने के लिए गाड़ी को स्कैनर लगवाएं। स्कैनर लगवाने के बाद अगर कोई कोड आ रहा है तो आपको एक पता चल जाएगा कि एक्चुअली प्रॉब्लम किस जगह के ऊपर है। इसके अलावा आपको गाड़ी का जो स्पार्क प्लग्स हैं उनको भी चेक करवाना है। इसके अलावा एयर फिल्टर को चेक करवा लें, फ्यूल सिस्टम जो है इसको चेक करवा लें कि किसी जगह पे कोई मसला तो नहीं है। गाड़ी के अंदर जो वैक्यूम लीक है उसको भी चेक करवा लें। एक्चुअली वैक्यूम लीक का मतलब ये होता है कि गाड़ी किसी जगह से हवा तो नहीं ले रही, तो गाड़ी एकदम से मिसिंग करती है। इसका जो अंदाज़ा है वो एक मैकेनिक को हो जाता है। इसके अलावा जो आइडलर कंट्रोल वाल्व है गाड़ी का, इसको भी चेक करवा लें कि इसमें भी कोई जगह पे मसला तो नहीं है। इन तमाम चीज़ों की जो कारकर्दगी है वो स्कैनर के जरिए भी चेक की जा सकती है। अगर आपका भी कोई सवाल है तो 033547777763 के ऊपर व्हाट्सएप कर दें।